बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों में। अब की कमी जरा है, हर चीज खास है अब। हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप सभी का हमारे इस फिर से एक नई ब्लॉग वीडियो में। तो गाइस, ये मेरा जो कि बहुत दिनों के बाद ये ब्लॉग आया है, जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम होगा। ठीक है, तो क्यों इतने दिनों बाद आया था, क्यों आया है, क्यों मतलब क्या परेशानी हुई, क्योंकि मैं आप लोगों को सभी बात को आगे मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, इसलिए ब्लॉग को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा। ठीक है, तो गाइस परेशानी ये हुई थी कि जो है हमारे यहाँ काफ़ी ज़्यादा बरसात हो रही थी, इसीलिए हम ब्लॉग नहीं बना पा रहे थे। तो जैसा कि आप लोग इधर देख सकते हैं, पानी वानी अभी भी भरा हुआ है। तो गाइस इसीलिए हम जो कि ब्लॉग नहीं बना पा रहे थे, और आगे भी बहुत ज़्यादा पानी भरा है। अगर आप लोगों को देखना है तो मैं आप लोग जो कि कमेंट कर दीजिएगा, मैं आप लोगों को दिखा दूँगा। तो गाइस इसीलिए मेरी ब्लॉग जो कि नहीं आ रही थी, वैसे अब डेली ब्लॉग आएगी। ठीक है, तो गाइस प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आए तो ब्लॉग पसंद आए तो प्लीज़ ब्लॉग को लाइक कर दीजिएगा, और आगे भी आपको ऐसी अच्छी ब्लॉग मिलती रहेंगी। ठीक है, तो गाइस ये मुझे जो कि परेशानी थी, इसलिए जो कि हमारी ब्लॉग आ नहीं पा रही थी, लेकिन अब प्रॉपर ब्लॉग जो है डेली आएगी। ठीक है, तो गाइस अगर ब्लॉग पसंद है तो प्लीज़ ब्लॉग को लाइक करिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आगे भी मेरी ब्लॉग सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो गाइस आज की ब्लॉग हम यहीं पर एंड करेंगे, मिलेंगे हम फिर अगले ब्लॉग में। तब तक के लिए जय हिंद।